अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरे हाथ में एक सेट है। ये जियो कंपनी का सेट है, मॉडल नंबर F220b। तो इसका जो प्रॉब्लम है, Imei शो नहीं कर रहा है, नो नेटवर्क नो सर्विस यही दिखा रहा है। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा अभी। हमने सेट को ऑन कर रहा है। फ्रेंड, ये जो वीडियो है, ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा, आप लोग ध्यान से देखिएगा। ये बहुत काम का वीडियो है फ्रेंड। मैं आज आप लोगों को जो दिखाऊंगा, एक ही प्रोसेस में जितना भी जियो फ़ोन है, सब जियो फ़ोन का Imei रिपेयर हो जाएगा। दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें कोई नेटवर्क शो नहीं कर रहा है। ये देखिए, कोई नेटवर्क नहीं है। मैं Imei चेक करके आपको दिखाता हूँ इसमें Imei है या नहीं। ये देखिए फ्रेंड, Imei 0 बता रहा है। ये देखिए। तो चलिए फ्रेंड, हम पीसी में चलते हैं। आप देख रहे हैं फ्रेंड, हमने पीसी में चला आया। पहले हमको जो करना है, क्यू फिल टूल, इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है और इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल कैसे करते हैं क्यू फिल टूल और कहां से ओपन करना है, मैं आप लोगों को आज डिटेल बताऊंगा। वीडियो को बड़े ध्यान से देखिए। ये वीडियो आप लोगों का बहुत हेल्पफुल वीडियो होगा फ्रेंड। हमारा क्यू फिल टूल इंस्टॉल हो गया। ये जो देख रहे हैं फ्रेंड, ये क्वेलकम ड्राइवर है। ये क्वेलकम ड्राइवर हमने इंस्टॉल कर लिया है। ये फ्लैश फाइल है। तो हमने क्यू फिल टूल ओपन करेंगे। ओपन हो गया फ्रेंड। यहाँ हमको टिक मार्क देना है और यहाँ
हमको फाइल सिलेक्ट करना है। लोड XML, ये हमको लोड करना है। तो फ्रेंड, अब हमको जो करना है, सेट को ऑफ करके हमने स्टार और हैश दोनों को एक साथ दबाएंगे और USB लगाएंगे। सेट ऑटोमेटिक ईडल मोड में चला जाएगा। ये देखिए फ्रेंड, हमारा सेट ईडल मोड में चला गया। ये देखिए, अब हमको करना है, डाउनलोड में प्रेस करना है। तो फ्रेंड, हमारा सेट फ्लैश हो रहा है। दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा फ्लैश कंप्लीट हो गया। सेट को हम ऑन कर रहे हैं। ये टूल हमने मिनिमाइज करके रखा है। ये फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा सेट ऑन हो गया, फिर भी हमारा नेटवर्क नहीं आया। अब हमको जो करना है, सेट को डायग्नोस्टिक पोर्ट में हम लगाएंगे। हमको कुछ नहीं करना है, सेट ऑन तो हो गया,
हम जो करेंगे USB हम लगाएंगे, सेट ऑटोमेटिक डायग्नोस्टिक पोर्ट बना लेगा। और हमने Imei रिपेयर करेंगे। ये देखिए नेटवर्क बिल्कुल नहीं आ रहा है। अब हम Imei रिपेयर करेंगे। थोड़ा वेट करना है हमको। ऑटोमेटिक डायग्नोस्टिक पोर्ट बना लेगा। ये देखिए फ्रेंड, डायग्नोस्टिक पोर्ट ऑटोमेटिक बना लिया। ये जो Imei रिपेयर करने वाला ये हमारा Imei रिपेयर करने वाला टूल है। ये हमने ओपन कर लिया। ये देखिए फ्रेंड, डायग्नोस्टिक पोर्ट में जो कम आया है 45, ये देखिए 45 कम ऑटोमेटिक आ गया। ये जियो का ओरिजिनल Imei जो था हमने वही डालेंगे। राइट यहाँ क्लिक करेंगे। ये देखिए फ्रेंड, डन तो हो गया। अब हम सेट को रीस्टार्ट करेंगे। तो हमारा सेट रीस्टार्ट हो गया। ये देखिए फ्रेंड, हमारा Imei जो है वो तो आ गया, लेकिन अभी तक हमारा नेटवर्क नहीं आया। ये देखिए फ्रेंड, हमारा Imei आ गया, लेकिन हमारा नेटवर्क अभी तक नहीं आया। ये देखिए हमारा नेटवर्क अभी तक नहीं आया। तो अब हमको जो करना है, इसका जो QCN फाइल है वो फाइल हम राइट करेंगे और एक बार हमको
क्यू फेल टूल ओपन करना है। डायग्नोस्टिक पोर्ट आने के बाद हमने QCN फाइल राइट करेंगे। ये देखिए हमारा डायग्नोस्टिक पोर्ट आ गया। अब हमको क्यू फेल टूल ओपन करना है और हमको जाना है टूल में। QCN बैकअप रिस्टोर यहाँ क्लिक करेंगे और जो ब्राउज है यहाँ हमने QCN फाइल सेलेक्ट करेंगे। ये है QCN फाइल। अब हम रिस्टोर QCN यहाँ क्लिक करेंगे। हमारा जो QCN फाइल है वो राइट हो रहा है। फ्रेंड हमारा QCN फाइल राइट हो गया। तो अब हम देखेंगे हमारा जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। तो चलिए देखते हैं। सेट को हमने ऑफ करेंगे। ऑफ करके ऑन करेंगे। जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ या नहीं। तो चलिए फ्रेंड हम देखते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो प्रॉब्लम था वो इंशाल्लाह सॉल्व हो गया। ये देखिए जियो 4G वोल्टी LT दोनों ही आ गया। तो फ्रेंड हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें और जो पहली बार मेरे चैनल पे आए तो सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।